जय श्री बिलेश्वर महादेव, जय गौ माता की। दोस्तों देखिए, कल जो बारिश हुई थी उससे बड़ा नुकसान हो गया है और मंदिर का रास्ता भी बंद हो रखा है। और दोस्तों देखिए, हमारी गौशाला है, गौशाला में भी पानी भर चुका है। देखिए बड़ी दिक्कत चल रही है आजकल, क्योंकि हमारी गौशाला में बारिश के कारण पानी भर चुका है। और ये देखिए, और हमने अपने तरफ से जितना हमसे हो सका था हमने किया था। ये पूरा पानी भर चुका है यहाँ। देखिए दोस्तों, ये तो हमारी गौशाला है और इसमें अभी हमने कुछ चद्दरें मिली थी, तो संजय भाई जी ने कुछ चद्दरें दी थी, तो चद्दरें हमने यहाँ लगा दी है। और कुछ चद्दरें अभी साइड में खड़ी है। तो इसके बाद काम चल ही रहा था, शुरू हो गया था। बारिश ने कुछ दिक्कत कर दी थी बरसात के कारण। और ये देखिए दोस्तों, हमारी गौशाला में पानी भर चुका है, पूरा ये पानी आ रहा है। कुछ गायें हमारी यहाँ रहती है, तो इसमें भी पानी भर चुका है। गायें तो हमने अभी चुगाने छोड़ दी, एक गाय है अभी, उसको अभी निकाल रहे हैं। और देखिए दोस्तों, बड़े बुरे हाल हो रखे हैं यहाँ कल की बारिश से। और अभी थोड़ा मौसम छटने वाला है, थोड़ा थोड़ा सा साफ़ हो रहा है। तो फिर अभी हम गौआश्रय की मरम्मत करेंगे फिर दोबारा। और दोस्तों, मेरा आप लोगों से आग्रह है कि गौ सेवा के लिए जिससे जो भी कुछ हो सके, इसको हम और सही तरीके से डेवलप करें। मैं चाहता हूँ कि जिस किसी से भी गौ सेवा जो भी हो सके, गौ सेवा करने का कृपा करें। और अभी हम इसके बाद गाय हमने चुगाने भेज दी है, तो अब इसके बाद यहाँ मरम्मत की जाएगी, साफ़ सफाई की जाएगी। तो दोस्तों, मेरा आप लोगों से आग्रह है कि कृपया इस गौशाला को, गौ आश्रय को, श्री बिलेश्वर महादेव गौ आश्रय को अच्छा बनाने के लिए और उसका सही निर्माण करने के लिए गौ सेवा करें और हमारा गौ सेवा में सहयोग करें। जय बिलेश्वर महादेव जी की, जय गौ माता की।